नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लेके आए हैं सिलाई मशीन पर लगने वाली लाइट। इसमें दो तरह की लाइट्स हैं, एक पे 20 बल्ब हैं और दूसरी पे 30 बल्ब हैं। इसके पीछे मैग्नेट लगा हुआ है जो कि लोहे पर आसानी से चिपका हो जाता है। इसी तरह ये सिलाई मशीन पर भी चिपका हो जाएगा। मैं आपको इसको प्लग इन करके दिखाता हूँ। सिंपल है, ये प्लग इन होगी, इसके बल्ब चलना शुरू हो गए। ये भी ऑन पे है, इसका बटन लगा हुआ है। अगर प्लग लगा भी हुआ हो तो इसको हम बंद भी कर सकते हैं। ये हमने बंद कर दिया। नहायत अच्छी है। अकबर इलेक्ट्रिक स्टोर टोबा टेक्सिंग से आपको मिल सकती है। जिस किसी दोस्त को चाहिए हो, अकबर इलेक्ट्रिक स्टोर टोबा टेक्सिंग को विजिट करें। बहुत शुक्रिया।